फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर एच.एस. आनंद, BHM होम्योपैथ। आज मैं चर्चा करने जा रहा हूं तुलसी के बारे में। भारतीय संस्कृति, हिंदू राष्ट्र में इसे तुलसी के नाम से जाने जाते हैं। इस तुलसी से इंडिया में बहुत बड़ा महत्व है। इस तुलसी से भगवान विष्णु बहुत प्रसन्न होते हैं। साधु संत महात्मा यही काली तुलसी का माला पहना करते हैं। भारतीय सभ्यता में ऐसा माना जाता है कि एक तुलसी चढ़ाने के बाद भगवान विष्णु प्रसन्न हो जाते हैं। अगर यही तुलसी का घर घर में लगाया जाए तो भगवान न जाने कितना प्रसन्न होंगे। वहीं मेडिकल साइंस का मानना है कि एक तुलसी का पौधा 25 इंसान को स्वच्छ ऑक्सीजन प्रदान करता है। वायु दोष खत्म करता है। वायुमंडल से संबंधित जितने भी विष हैं वो सारे को शुद्ध कर देता है। मात्र एक तुलसी का पौधा एक घर में लगाया जाए तो 25 इंसान को ऑक्सीजन स्वच्छ दे सकता है। वही इस तुलसी को 2 तुलसी का पत्ती मात्र 15 दिन लिया जाए तो कफ से संबंधित आयुर्वेद में कफ पित्त और वायु का बहुत बड़ा महत्व है। कफ पित्त वायु में अनबैलेंस होने के बाद ही ये बीमारी का उत्पत्ति होता है। कफ से संबंधित खांसी होना, दामा होना, टीबी होना, पेट में वायु बनना, गड़गड़ाना, मुंह से बदबू होना, इन सब सारे चीज़ों में काले तुलसी का प्रयोग होता है। इतना ही नहीं, काले तुलसी नपुंसकता की बीमारी हो रहा हो, स्वप्न दोष हो रहा हो, वहीं महिलाओं का लिकोरिया, स्वप्रदर, पानी जैसा गिर रहा हो, गाढ़ा हो, मवाद हो, उसमें भी बहुत लाभदायक है। काले तुलसी ओसियम सैंकेटम के नाम से जाना जाता है। ये हर जगह, भारत की सभी जगहों में पाया जाता है, सभी जगहों में मिलता है। ये तुलसी मई के महीने में पुनः सूख जाती है और उसमें झड़े हुए तुलसी का बीज जम जाता है। इसकी आयु लगभग 1 वर्ष होती है। काली तुलसी को ओसियम सैंकेटम के नाम से जाना जाता है। काली तुलसी श्लेष्मा नाशक, कफ निकालने वाली और ज्वर निवारक है। यह तुलसी हिसकी, पार्श्व वेदना व पित्त दोष नाशक है। बीज स्तंभ होता है। स्वप्न दोष, शुक्र दोष, ध्वज भंग के रोगी, हर प्रकार के इन्फ्लुएंजा है, शरीर में मलेरिया ज्वर है, किसी तरह का ज्वर है, इन सभी ज्वरों को इस तुलसी का, ये तुलसी अगर घर में उपलब्ध नहीं हो तो मार्केट में होम्योपैथ मेडिसिन दवा दुकान में काले तुलसी ओसियम सैंकेटम मदर टिंचर आप मांगेंगे। इसे 10 बूंद लगातार 15 दिन तक लेंगे, इन सब सारी बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। इतना ही नहीं, अगर मुख में नासुर हो गया है, जख्म हो गया है, ओठ किनारे छोटा छोटा जख्म हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, खांसने में दर्द हो रहा है, टॉन्सिल बढ़ा हुआ है, आवाज़ एकदम भाग गया है, वहाँ पर भी ओसियम सैंकेटम 10 बूंद लिया जाए या ओसियम सैंकेटम काले तुलसी का 2 पत्ती लगातार 45 दिन प्रयोग किया जाता है, सब बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। इतना ही नहीं, योनि में सफ़ेद पीला निकलना, छाती साँ साँ गड़गड़ाना, वहीं ओसियम ग्रेटेटम, दूसरे तुलसी का नाम है ओसियम ग्रेटिसमम, जो रेनल कॉलिक, हरा तुलसी के नाम से जाना जाता है। जो रेनल कॉलिक, किडनी में दर्द हो रहा है, वहाँ पर पथरी है, मूत्रकृष्णता हो, पेशाब करने में कष्ट हो रहा है, बूंद बूंद पेशाब निकल रहा है, वहाँ भी पेशाब में जलन रह रहा हो, पेशाब में से पीप निकल रहा हो, शरीर में ज्वर बना हुआ है, खांसी हो रहा है, वहाँ पर ओसियम ग्रेटिसियम मदर टिंचर होम्योपैथ मेडिसिन दुकान में मिल जाएगा। 10-10 बूंद लगातार 15-20 दिन ले तो इससे छुटकारा पा सकते हैं। अगर घर में हरा तुलसी हो तो उसे भी 2-2 पत्ती लगातार 45 दिन प्रयोग करें भोजन का पहले। वही तीसरी तुलसी का नाम है ओसियम केरोफाइलेटम। इसका बीज मुलंगा की तरह होता है। ये रेयर मेडिसिन है। इसका ज़्यादातर प्रयोग जख्म फाड़ने में होता है, शुगर के रोगी में प्रयोग किया जाता है, बहुमूत्र का ज़्यादा पेशाब हो रहा है उसमें प्रयोग किया जाता है, शुक्र में हो गया हो, पेशाब में जलन रह रहा हो, पेशाब में पीप आ रहा हो, उसमें भी लाभदायक होता है। तुलसी हिंदू राष्ट्र का भक्त के रूप
में भक्त इस तुलसी का भगवान के ऊपर मस्तक पर चढ़ाते हैं तो भगवान इतना खुश होते हैं कि उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। वही आयुर्वेद में इस तुलसी का अगर शरीर में नित्य दिन प्रयोग दो किया जाए तो कब्ज से संबंधित जितने भी समस्त बीमारी है उससे सबसे निजात पाया जाता है। वही तुलसी का प्रत्येक घर में एक पौधा लिया जाए तो वायु शुद्ध होती है और कब्ज संबंधी हमारे शरीर में बीमारी नहीं आती है। ये तुलसी अगर नहीं उपलब्ध हो तो होम्योपैथ मेडिसिन दुकान में 3 नाम से ये तुलसी जाना जाता है। उसका मदर टिंचर भी प्रयोग कर सकते हैं। काली तुलसी जो बना हुआ उससे दवाई जो होम्योपैथ मेडिसिन बना हुआ उसे संकेतम के नाम से जानते हैं। ओशियम ग्रेटिसमम हारा तुलसी है, ओशियम ग्रेटिसमम हारा तुलसी है। इसे भी मदर टिंचर होम्योपैथ मेडिसिन द्वारा दुकान में मिल सकता है। ओशियम कैरोफाइलेटम है, ये तुतमलंगा की तरह इसका बीज होता है। ये जख्म फाड़ने में प्रयोग किया जाता है। इसे भी होम्योपैथ मेडिसिन द्वारा मिल सकते हैं। नित्य दिन 2 तुलसी का प्रयोग करें और अपने शरीर से कब्ज संबंधित समस्त बीमारी को बाहर निकालकर शरीर स्वस्थ करे। 2 तुलसी भगवान पर चढ़ाए, सारे मनोकामनाएं पूर्ण करें। ओके, थैंक्स।